students, this is today I am going to teach you search. Okay, this is especially for class 9. Okay, the class 9 students, you listen carefully how to do the search. Okay, what about we are learning today about search? Okay, this search how to do the multiply, the simplify or the multiplication system of search. Understand? So listen now here carefully. Search for class 9. Understand? So here listen this one. Simplify. Written here simplify. Okay. This simplify how to do it? See the number 1 it is given here. Plus 5 plus root over 7. And 2 plus root over 5. So this one how to do? It is easy only. Easy. How to do this one? You have to remember always the first this letter or this number you have to put here. Okay, then after then this equation. Okay, this means this one 2 plus root over 5. The 2 plus root over 5 will put here. Again you will take here this one from here plus 7 root 7. Okay, plus root over 7. This plus root over 7 again you writing here this one. Okay, and after that you have to take this figure again, the same number only have to put this one. Okay, you remember always like this only have to put first. Okay, no mutunari jhelpano obono fulla oroni je number tamone or sir nai obon pore oroni number je tamone same number or thapa nai ombore or je tamone or sir nai enga or same number no obono ta thapa jao nai अब कौन ऐसे कठिन या काम का बनाई है रा आगे उन्होंने रहो का बिफोर आई ऑलरेडी सेन यू हाउ टू डू द प्लस माइनस. ओके, नाउ टुडे वील डू द सिंपलीफाई. ओके, इन केस ऑफ सिंपलीफाई द सिस्टम इज इजी ओनली बट यू हैव टू डू द स्टेप बाय स्टेप. अब हाई का दो अब अपन पढ़े का है दिस वन यू मल्टीप्लाई 5 बाय 2 मल्टीप्लिकेशन 10. ओके, देन 5 रूट ओवर 5 इट विल कैन 5 रूट ओवर 5 सेम. And here also 2 by root over 7, then 2 root over 7 will write. And this one and this one will do the multiply. Then 7, 5s are 35. This 35, it should be under what? Root over. Root over division. Okay. If there is no same number, okay. If there is no same number among this figure, then you cannot join or you cannot add. With other numbers. Okay, that means mane or jagatam hone or no kono number hai plus khaimia, because if there is no same number you cannot eat. Okay, if this 10 is totally separate, 5 root over 5 also totally separate, no match. Okay, plus khaimia 2 root over 7 oh hai bakre tai kono gre anga 35 bakre mane all the numbers are different number, then that means you cannot eat. Okay, because these are not same. Okay, if there is same then you could eat. Understand? Okay, this one like this only this answer. Understand? So here also the number one we will done now number two. Number two it is the question is like this 5 plus root over 5 or after then 5 minus root over 5 उसको हम कैसे करें. देखो इसमें भी ऐसा ही है. देखो हाँ हम अगर ये वाला वो पहले वाला जो सिस्टम है वो सिस्टम को हमने अगर करने से क्या होता है, जैसे हम पहले ये जो 5 है पहले वाला वो 5 को 5 ही इसमें रखेगा, उसके बाद यहाँ का जो टर्म्स है वो टर्म्स को यहाँ लिखेगा. ठीक है, तो उसके बाद वो पहले जैसे हमने जो लिया था इसके बाद जो रह गया इधर द रिमेनिंग वन प्लस रूट ओवर 5, दिस प्लस रूट ओवर 5 को यहाँ रखेगा, यहाँ लिखेगा. ठीक है, और उसके बाद इसी को फिर दोबारा लिखेगा. हाँ, इसी को फिर से दोबारा लिखेगा. पहले जब जहाँ मैंने हमने ये सीखा था जैसे उसी का हिसाब से ही ये मतलब वो चल रहा है. ठीक है, उसके बाद देखो फिर से 5 जा कितना होगा 25, उसके बाद 5 माइनस रूट ओवर 5 ये भी हो गया इतनी ही, जो 5 था ये 5 हो गया, रूट ओवर 5 माइनस तो माइनस ही रह गया. और इसके बाद ये भी ऐसा ही है 5 रूट 5 होगा, लेकिन इसमें प्लस है तो ये प्लस के लिए ये प्लस ही होगा.
प्लस और माइनस साइन में गड़बड़ हो सकते हैं, क्योंकि हर हमेशा ये याद रखना है इसका जो है फाइव लिखा गया है, इसका जो साइन है वो कहाँ रहते हैं, उसके फ्रंट में रहता है, कहाँ रहता है उसके फ्रंट में, उसके फ्रंट में कुछ नहीं है, जब कुछ नहीं होता है तो उसमें प्लस होता है, हमेशा ही जब कुछ नहीं है ऑलवेज इट विल बी वन प्लस साइन, अंडरस्टैंड, सो द प्लस साइन यू हैव टू रिमेंबर, इफ देर इज नो साइन देन यू हैव टू टेक देर इज प्लस, अंडरस्टैंड, सो रूट ओवर फाइव बाई रूट ओवर फाइव नो मल्टीप्लाई फिकेंगे, यू विल डू द मल्टीप्लीकेशन, जब हमने मल्टीप्लाई करता है कितना मिलेगा, फाइव रूट ओवर फाइव ही मिलेगा, ठीक है, उसके बाद ये आ गया रूट ओवर फाइव और रूट ओवर फाइव, ये डबल है फाइव और फाइव, तो हमने रूट ओवर दे के 25 बनाया, उसको क्या कर सकते हैं, इसको ये भी ऐसा भी करके लिख सकते हैं हम लोग, इसमें मैं दिखाता हूँ, इसमें दूसरा भी हो सकता है, इसमें इसके अलावा दूसरा भी लिख सकते हैं, देखिए देखो इसमें क्या है, फाइव और फाइव, मैंने फाइव लिख दिया, उसके बाद रूट ओवर दे के ना इसको ऐसे करके लिख सकता है, मतलब क्या है, इसमें रूट ओवर फाइव होल स्क्वायर, रूट ओवर फाइव होल स्क्वायर मतलब इसमें रूट ओवर फाइव टू है, उसका जो पावर है रूट ओवर फाइव का पावर दो है, ठीक है, तो इसको हम 25 भी डायरेक्ट लिख सकते हैं, हाँ फाइव और फाइव मल्टीप्लाई करने से 25 मिलेगा, या तो रूट ओवर फाइव होल स्क्वायर भी लिख सकता है, तो रूट ओवर फाइव होल स्क्वायर उसको हम तोड़ते हैं कैसे, जैसे फाइव मैंने दे दिया टू बाई टू ऐसे करके लिखता है, तो ये टू टू कट गया तो फाइव रह जाता है, तो बात ऐसा एक ही है, जैसे 25 का स्क्वायर रूट क्या होगा, 25 का स्क्वायर रूट 5 होगा, ठीक है, ये 25 टू 25 है और ये वाला 5 रूट 5, ये भी 5 रूट 5, ये पॉजिटिव है ये नेगेटिव है, मतलब ये माइनस है ये प्लस है, तो क्या हो गया, ये सेम हो गया, इसीलिए उसको हमने काट दिया, ठीक है, ये 25 है और 25 का जो स्क्वायर रूट ये होगा क्या 5, या तो इसको इसका ऐसा करके भी काट सकता है, ठीक है, तो 25 माइनस 5 क्या हो गया 20 हो गया, ठीक है, तो अभी ये बन गया एक और मतलब सम का सॉल्यूशन, ठीक है, तो अभी मैं इसी को ही और दूसरा टाइप में किया, और दूसरा टाइप में कैसे कर सकते हैं, देखो हम इसको a माइनस b होल स्क्वायर का जो फॉर्मूला है वो फॉर्मूला को यूज करके हम करेगा, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर का फॉर्मूला होता है ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी, ठीक है, क्या है ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी, उसको मैं ऐसा करके भी तोड़ सकता है, जैसे देखो रूट ओवर फाइव प्लस रूट ओवर, इसमें रूट ओवर फाइव नहीं है, इसमें रूट ओवर नहीं है, इसमें फाइव है सिर्फ, ठीक है, ये गलती हो गया, तो ये रूट फाइव प्लस रूट ओवर फाइव ये हो गया फाइव माइनस रूट ओवर फाइव, ठीक है, तो फाइव प्लस रूट ओवर फाइव ये फाइव माइनस रूट ओवर फाइव, ये देखने में देखो नंबर सेम है, ये फाइव रूट ओवर फाइव सेम सिर्फ इसमें क्या है ये प्लस दिया गया ये माइनस दिया गया, तो हम इसको क्या कर सकता है, देखो ये ए प्लस बी ये ए माइनस बी, मैंने अगर ये ए को फाइव पकड़ लिया और बी को अगर मैंने रूट ओवर फाइव पकड़ने से क्या होगा, तो ए प्लस बी माइनस ए माइनस बी ऐसा हो रहा है वो, ठीक है, तो उसको हम क्या कर सकता है ए प्लस बी और ए माइनस बी उसको उसके जो फॉर्मूला है वो फॉर्मूला डायरेक्ट इसमें लिख सकता है, देखो इसमें फॉर्मूला क्या है ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, तो क्या होगा ए का मैंने लिया था क्या फाइव, मतलब ए का फाइव होने से क्या होगा, इसमें ए नहीं लिखूंगा इसमें लिखेगा क्या उसमें फाइव ही लिखेगा, तो ये फाइव स्क्वायर बनेगा, तो रूट ओवर फाइव जो है रूट ओवर फाइव ही रहेगा लेकिन इसमें स्क्वायर रहेगा, ठीक है, तो फाइव स्क्वायर माइनस रूट ओवर फाइव होल स्क्वायर, तो मैंने पहले भी बताया जैसे क्या है ये फाइव स्क्वायर का मतलब डबल फाइव हो गया, तो फाइव फाइव जा कितना होगा 25 हो गया, लेकिन इसमें क्या है रूट ओवर क्या, तो 25 माइनस फाइव होने से 20 हो गया, देखो इसमें सेम हो गया आंसर, ये भी 20 हो गया ये भी 20 हो गया, मतलब अगर तुम चाहे तो ये फॉर्मूला यूज करके भी कर सकता है या तो बिना फॉर्मूला से
वो पहले मैंने जो किया था सिंप्लीफाई जो सिस्टम है उसके और जो सिस्टम को लेके भी मैं हमें इसको आंसर निकल सकता है, ठीक है। तो ये है तुम्हारे लिए जो सिंप्लीफाई का सिस्टम है कैसे करता है सोर्स का। तो उसके बाद मैंने व्हाट्सएप में मैं भेज दूंगा, कम से कम 20 क्वेश्चन भेज दूंगा, तुम लोग वो करके क्या करना है ये होमवर्क करके भेजना है व्हाट्सएप में, ठीक है स्टूडेंट्स। थैंक यू।